एक पुराने अटारी में सालों से पड़ा एक धूल भरा टाइपराइटर हर रात अपने आप चलने लगता था, बिना किसी के छुए। एक शाम अर्जुन ने उसकी चाबियों की आवाज सुनी और देखा कि पीले पड़े कागज पर खुद ब खुद शब्द उभर रहे थे। मैं अब भी यहां हूं। उसने सोचा कोई मजाक कर रहा है, लेकिन जैसे ही उसने कागज हटाने की कोशिश की, नए शब्द तेजी से टाइप होने लगे। मदद करो, इससे पहले कि वो वापस आए। कमरे में अचानक सर्दी बढ़ गई, हवा भारी हो गई और टाइपराइटर डरते हुए लगातार टाइप करता रहा। अर्जुन समझ गया कि ये संदेश किसी ऐसे व्यक्ति के हैं जो दुनियाओं के बीच फंसा है, और जिस चीज से वो चेतावनी दे रहा है वो अटारी में उसी के पीछे खड़ी है।